दोस्तों ये वीडियो जरूर देखना। मिलिए बेला से जो एक प्यारी सी कुतिया है और विस्कर्स से जो एक नटखट बिल्ली है। शुरू में ये दोनों एक दूसरे से बिल्कुल अनजान थे। बेला को जो भी हिलता डुलता दिखता वो उसके पीछे भागती थी और विस्कर्स को अपना अकेलापन पसंद था। लेकिन एक बारिश के दिन सब कुछ बदल गया। विस्कर्स बाहर भीगता ठिठुरता हुआ फंस गया। बेला ये देख नहीं पाई, वो भौंकती रही जब तक किसी ने विस्कर्स को अंदर नहीं आने दिया। उसी पल से ये दोनों एक दूसरे के साथी बन गए। साथ सोते हैं, साथ खेलते हैं और अपने फेवरेट खिलौने भी शेयर करते हैं। इनका रिश्ता हमें दिखाता है कि प्यार की कोई सीमा नहीं होती। किसे पता था कि एक कुत्ता और एक बिल्ली सबसे अच्छे दोस्त बन सकते हैं। तो अगर आपको लगता है कि कुत्ते और बिल्लियां साथ नहीं रह सकते तो फिर से सोचिए। बेला और विस्कर्स इस बात का जीता जागता सबूत है कि दोस्ती किसी जाति को नहीं देखती। अगर इस दिल छू लेने वाली कहानी ने आपको मुस्कुरा दिया तो लाइक और शेयर जरूर करना।